मैं हूं असली बिहार पाकिस्तानी रैपर गाइस। थैंक यू सो मच। अगर आप इस चैनल पे सब्सक्राइबर हैं तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, दिल से प्यार आप सबके लिए, क्योंकि इंडियन हिप हॉप ऑडियंस जितनी भी है ना, बहुत क्रेजी रिस्पांस आता है, बहुत लाइक लविंग पर्सन है सारे सब्सक्राइब जिन्होंने किया हुआ है। जिन्होंने अभी तक नहीं किया सो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि बैक टू बैक हमारे तो हिप हॉप सॉन्ग्स पे रिएक्शन आ रहे हैं, इंडियन म्यूजिक पे रिएक्शन आ रहे हैं और बहुत आला रिस्पांस है। सो आज हम रिएक्शन करने लगे हैं, एमसी हेडशॉट हसल से आया है और फीचरिंग बेला है। ब्रो बेला, अगर आप बेला का म्यूजिक लाइक बेला के बहुत ज्यादा सब्सक्राइब किया हुआ है फैंस ने मुझे, सो आप लोगों को पता होगा कि हम बेला के म्यूजिक के फैन हैं। अब मैं इतनी ज्यादा दोबारा से बेला की तारीफें करूंगा, पुराने रिएक्शन देख लें आपको पता चल जाएगा। खैर शुरू करते हैं सबसे पहले रिएक्शन, उसके बाद सारी बातें करेंगे। सो चैनल को सब्सक्राइब करें जिसने अभी तक नहीं किया। मेरा म्यूजिक सुनना तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है और मैं इंट्रो भी चला दूंगा थोड़ा सा। इस गेम में हूँ फाइनेस्ट, फाइनेस्ट गाने मेरे जैसे वायलेंस, वायलेंस दूर रहते मुझसे राइवल्स, राइवल्स इन्हें किया मैंने माइनस। अपने हार्डकोर गाने लिखूं जैसे मैं हूं मुझसे वाला, पारा रहता 24 घंटे हाई, बेशक चारा नहीं गुस्से वाला, जब से वापस आया हिटरों के लगा रहता मुंह पे ताला, काला तेरा खून कला मेरी खून। सो आपने जाके जरूर सुना और फीडबैक देना है। सबसे पहले सुनते हैं गाना, उसके बाद बाकी सारी बातें होंगी। हैंगओवर MC Headshot Bella, let's go. Yes sir. यार ये जो इंट्रो हुआ, जाने दो इनको नहीं आती है मेलोडीज, ये मैंने किसी और गाने में भी आई थिंक सब सुना हुआ पहला का। हाँ थेरेपी गाना, ओके याद आ गया। ब्रो पूरी इंटरनेशनल वाइब है बेला के वोकल्स में ब्रो। हाँ लेट्स गो। ब्रो द कंपोजिशन, ब्रो द लाइक द वे ऑफ सिंगिंग, ब्रो लाइक अमेजिंग। बेबी इट्स ओवर बहुत खूबसूरत लग रहा है, बहुत खूबसूरत जो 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 कंपोजिशन है ना गाने की, लाइक वो जिस तरह वो लाइक बयान किया जा रहा है पूरे गाने को वर्ड बाय वर्ड, वो बहुत खूबसूरत लग रहा है। बहुत अपने गमों से ना तो लेते बेवफा भूली तू। ब्रो आप एक चीज नोट करें, किस तरह कितना प्यारा लाइक गाना लिखा गया है, जो लास्ट में वर्ड आ रहा है वो अगली वाली लाइन के साथ मिल रहा है, वो अगली वाली लाइन का मतलब बता रहा है, वो बहुत आला यार, बहुत आला। कलम ये मेरी ये आंसू बहा रही तेरे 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 बिना मैं जैसे हूँ कहीं का नहीं, तेरे बिना मैं हूँ जैसे कहीं का नहीं, तेरे उसमें ऐड किया बट वो अगली वाली लाइन के साथ मैच कर रहा है और इसी तरह ये वर्स किया पूरा, बहुत अमेजिंग, बहुत आला। सपनों में आके सताना तू छोड़ दे केरे गेरे जख्मों को अपने गमों से ना तो लेते बेवफा भूली तू कैसे सब अकेली ही ले रही तू फैसले अब जिंदगी बन चुकी ट्रेजिक देख हम में भी रहा नहीं कुछ भी अब मैजिक कर क्रेजी एंड आई बीन मैड एनफ एंड आई हैड एनफ मेरा कैलिबर बने रेडिकल रहा स्टैटिक। यार मुझे एमसी हेडशॉट लिटरली लाइक मैंने हसल में सुना है एमसी हेडशॉट को, बट मेरा पर्सनली फेवरेट नेज और वो क्या कहते हैं ग्रेविटी था प्रो, बट बहुत आला काम कर रहे हैं। And I've been mad enough, and I had enough. मेरा caliber बने radical, रहा static नहीं कुछ भी सब हिले अब, और गाने भी ज़्यादे अब millions, और rappers भी तेरे subliminals. पर ज़िंदा मैं वो लेके सो याद करके तेरे तस्वीर को मेरे पास करके. Bro ये यहाँ पे mumble हो गया है, okay. पर ज़िंदा मैं वो लेके सो याद करके तेरे तस्वीर. ज़िंदा मैं हूँ अपने किस्सों को याद करके. तो मेरे पास करके. I've loved you enough तेरे last first day. दिल तोड़ने में किया तूने master से. प्यार करने वाले सारे जानवर थे ऊपर वाला मेरे हाथों से वो जान बख्शे रोना चाहता चेहरे पे तेरा मैं हाथ रख के लगा मैंने। ब्रो वो एमसी हेडशॉट का वर्स बहुत आला और जो जिस जो कंपोजिशन है बहुत आला लिखा, बहुत खूबसूरत किया है और जिस तरह वो बयान किया गया पूरे वर्स को बहुत आला। ओके
That ass hurts. Let's go. Que que bocha diga Rocky Benito. Let's go. Bella. मुझे पता है बेला थोड़ा लाइक थोड़ा सा लाइक खींच के वोकल आएगा खींच के मुझे लगा था ये भारी टोन के साथ बेला क्यों आ गया इधर ऑटो ट्यून वाला जो कंपोजिशंस वाला बेला है जो वाइब वाला बेला है वो आना चाहिए था बट बेला नेवर डिसअपॉइंट्स यू ब्रो तुम मेरा नाम वो बोले रुको ना दो पर रहता मैं सो छोड़ के चली गई देख के हालात कर ले लूंगा रो मेरे दिल को रुलाए तेरी की तनहाई ये कितने अब प्यारा रुलाए बहुत रो मेरे दिल को रुलाए तेरी की तनहाई पहले मुझे पे वो मरते थे अब मुझे से छुपाए पर छाई मैं ना चाहता हूँ थोड़ा सा मुझे बेला का ये स्टाइल बहुत पसंद है जिस तरह बेला अपने वोकल्स के पीछे बैक वोकल्स में इतना लाइक गाने को खूबसूरत बनाता है ना वो बहुत आला लगता है मैंने देखे लोग कर्ज सुसाइड मेरे गाने इनकी जान को बचाए इफ आई डाई राइट नाउ मुझे परवाह नहीं क्योंकि मेरे फैन को बताए आगे करना है क्या इफ आई डाई डाई अगर मैं नहीं तो मेरा फैन ग्रामी लेके आएगा मैं नहीं तो मेरा ओके लाइक मुझे नहीं पता था इतनी मुझे पता है कि बेला की हार्ड कोर और खतरनाक कल्ट फैन बेस है लाइक ठीक है अब मुझे पता लग गया ब्रो कि ग्रैमी लेकर आनी है ब्रो आई फील यू ब्रो ये बेला लाइक हम सबको कहना चाह रहा है कि ब्रो अगर मैं मर गया ना तो तू है मैं हूं मैं नहीं हूं तो तू है जो देख रहा है ब्रो तू लेकर आएगा तू मिलियंस लेकर आएगा तू लाख लेकर आएगा ब्रो ब्रो क्रेजी वाला वर्ड है ये तो बहुत क्रेजी वाला बहुत प्यार करेगा दस मेरी जगह मगर मेरे जैसा कौन आई एम सैवेज बट आई एम ब्रोक गॉट अ बैड बिच जिसे बोलता हूं रोज बेबी इट्स ओवर ब्रो दिल को लगाएगी जगह जगह पे तो खाएगी ठोकर हु बेबी इट्स ओवर लव इट इज ओवर सोचता हूँ कि बेला के दिमाग में इतनी कंपोजिशन है ना ब्रो लाइक मैं थोड़ा हार्ड कोर टाइप का रैपर हूँ सो मैं ज्यादा फोकस करता हूँ कि मैं हार्ड म्यूजिक ज्यादा बनाऊँ और लिरिकली थोड़ा हो बट बेला बहुत हार्ड बहुत खतरनाक हार्ड कोर रैपर है बेला जब बेला हसल से पहले था और हसल के बाद था अभी थोड़ा बेला अपना हार्ड कोर भी कहीं कहीं लेकर आता है और कहीं पे थोड़ा न्यू स्कूल और वाइबी सॉन्ग्स भी बनाता है जो कि बहुत क्रेजी वाला सीन है ब्रो चाहे मैं पी लूं अब यारों के साथ ले बैठ के तो बोतल यकीन नहीं होता मैं उसे सब माना वो रुकी नहीं दो पल सीरियसली गाइज आप लोगों ने ये नहीं सोचना कि MC Headshot के चैनल पे अगर गाना आया या जो भी है ये गाना बहुत बड़ा गाना है ये गाना बहुत खूबसूरत है लिटरली गाइज मैं बेला के गाने की हमेशा तारीफ करता हूँ क्योंकि बेला का म्यूजिक बहुत खूबसूरत होता है ये बेला की मुझे पता है कि कोलैबोरेशन है बेला की लाइक जो बेला वाली चीज़ है ना MC Headshot के साथ पहले भी जो गाना आया था वो भी बहुत लाइक उसकी बीट भी इतनी खूबसूरत थी मैं उस गाने की बात करने लगा हूँ बट ये गाना बहुत बहुत फिट गाना है ये वायरल करने वाला गाना है इसको सुनो गाने को बहुत खूबसूरत गाना है फीलिंग है वाइब है गाने Baby, it's all. Can't get much of the air, rookie, beanie, topper. I'm sober. I'm sober. Okay, ये थेरेपी लगाऊं स्पेस फॉर नाउ गाना था जो MC Headshot के साथ आया था ये वाले गाने की मैं बात कर रहा हूँ ब्रो बहुत अलग है ये था हमारा बेला और MC Headshot MC Headshot के गाने पे रिएक्शन ब्रो मैं बेला को इतना सुनता हूँ ना MC Headshot को बहुत लाइक मैंने ये स्पेस फॉर नाउ और उसके बाद हमने ये वाला गाना सुना MC Headshot का हम एक्सप्लोर करेंगे सुनेंगे MC Headshot को मैंने सुना हुआ है असल के बाद से मैंने नहीं सुना MC Headshot को बस बेला के साथ फीचर सुना था MC Headshot लिटरली बहुत अच्छा काम कर रहा है हसल
से निकलने के बाद, क्योंकि हसल में मुझे पर्सनल फेवरेट मेरी नयाज और ग्रेविटी थी, आपको लोगों को मैंने बताया। बट ये गाना बहुत खूबसूरत है, बहुत अलग गाना है, रिपीट पे सुनने वाला गाना है, मजेदार गाना है, अच्छा लगा काफी ज्यादा। लिरिकली स्कीम इतनी अच्छी थी, कंपोजिशन स्टाइल बहुत अच्छा था, जो मैनेज किया गया बीट के साथ, बहुत अलग मजा आ गया। पहला का वर्स लाइक थोड़ा मोटिवेशनल था उसमें, वो चीज मुझे बहुत खूबसूरत लगी कि वो हमें कह रहा है कि ब्रो मैं नहीं तो तू लेकर आएगा ब्रो। सो या सब मेहनत करें, इंशाल्लाह सबको फल मिलेगा। अपने दिल में बस अपने दिल को साफ रखें, किसी के लिए हेट नफरत नहीं रखनी, बहुत सारा प्यार। थैंक यू सो मच गाइस, रिएक्शन आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना है। और अभी तक चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि न्यू म्यूजिक आ रहा है, मेरा स्टूडियो मैनेज करना है हमने, बहुत खतरनाक से रिएक्शंस आ रहे हैं फ्यूचर में। सो बहुत क्रेजी वाला सीन होने वाला है, और जो सब्सक्राइब कर रहे हैं उन लोगों को पता है कि किस तरह हमारा सब्सक्राइबर लाइक इस तरह पीक पे जा रहा है। बहुत लव यार, थैंक यू सो मच, मिलते हैं किसी अगले रिएक्शन में। थैंक यू, लव यू, पीस, बाय बाय। मेरा म्यूजिक सुना तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके सुनना और फीडबैक भी देना। पीस। अगर बड़ी भारी पड़नी पड़ेगी तुझे, अगर बीफ हो गई मुझसे, अगर ठीक हो गई तुझसे, तो फिर आके मुझे भाई बोल। तू लगे मुझे फनी, तू देख जाके बीबी जाके वाइन खोल। वाइन है हराम इस्लाम में, तो कभी कभी सुनता डिवाइन को। शमून भी अलूप पे, काम भी तो रखना है माइंड को।